से पानी रहेगा कोई दिक्कत नहीं है। बैटरी में पानी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। आधा गाड़ी जैसे जितना भी है इतना डूबना नहीं चाहिए, इतना से ऊपर नहीं जाना चाहिए। ठीक। और जैसे एयर फिल्टर तो जो बोल रहे हैं कि सुखाना होगा, जैसे धूप नहीं वैसे हाँ, धूप पोंछ पाछ के या झाड़ देने से वैसे हाँ, भी हो जाएगा। तो झाड़ देने से हो जाएगा, और नहीं तो ऐसे खोल के भी चला सकता है, थोड़ा देर के बाद सूखने का टाइम देना पड़ेगा। हाँ, तो साउंड करेगा ज़्यादा। हाँ, उससे कुछ नहीं है। जैसे वहाँ पे एयर फिल्टर के पास में एक छोटा सा वो है, वो फिल्टर वाला है, छोटा वाला हाँ? वो इसके लिए है। वो जो एयर यहाँ से एयर पाइप जाता है ना, वही इसके लिए, फिल्टर के लिए। तो वो भी जब सर्विस कराए तो वो भी चेंज होता है ना? हाँ, वो ज़्यादातर चेंज होता है जब ज़्यादा मैला हो जाता है ना, तो इससे मोबिल टालने लगता है। मैंने वहाँ मुंह बंद करेगा तो मोबिल इससे खींचने लगता है। तो उसको साफ रखना जरूरी है। उसमें यहाँ से खींच के यहाँ से एयर निकल के यहाँ तक आता है, बस और कुछ नहीं। फिल्टर होता है। ठीक। उसका भी इधर ला, इधर ला, उसको ला, इधर ला। अच्छा, मतलब लंबा दूरी में क्या क्या दिक्कत हो सकता है वैसे? लंबा दूरी में ज़्यादातर गाड़ी हीटिंग का ही प्रॉब्लम रहता है। मतलब ज़्यादा हीट हो जाएगा तो क्या दिक्कत है? ज़्यादा हीट हो जाने के बाद जो क्लच प्लेट है ये ज़्यादा बैठने लगता है, हार्ड होने लगता है। इसमें कूट का है ना, कागज़ का जैसा है माल, वो इतनी होने लगता है। फिर हीट के कारण से बोले ना, ये जो कॉयल है, कॉयल में इफेक्ट पड़ता जो है। बोलते हैं कि इंजन सीज हो गया, नहीं, उसी को बोलते हैं। इंजन सीज होने के लिए तुम्हारा ये जो पिस्टन है उसको सीज करना जरूरी है। मोबिल अगर गाड़ी में नहीं रहा, बहुत देर चला दिया, गर्म हो जाता है गाड़ी, तो इंजन सीज हो जाता है। मतलब उसी चीज में होगा, तो वैसे ज्यादा गर्म होने से तो सीज नहीं होगा ना। अगर मोबिल सही है, ज्यादा गर्म है तो भी नहीं होगा। कोई दिक्कत नहीं। ठीक। अब वैसे कंटिन्यू ये सब गाड़ी कितना किलोमीटर तक चला सकते हैं? अगर 80 का स्पीड है तो 2 लोड पे 80 का स्पीड में बताते हैं। मैंने ये तुम्हारा कंटिन्यू चलाएंगे कंटिन्यू तुम्हारा 100, 150, 200 किलोमीटर तक चला सकते हैं। हाँ, खींच सकता है। तो उसके बीच में 200 किलोमीटर तो कम नहीं है, उसके बीच में तो कहीं रुक ही जाएगा। आधा घंटे 1 घंटे के लिए तो रुक ही जाएगा। उतना काफ़ी है इसके लिए। 160 का इंजन है, इतना दिक्कत नहीं होगा। जैसे पहाड़ी इलाके में जैसे 2 गियर मतलब 10-15 का स्पीड से 2-3 घंटा चलाना होगा, तो उसमें क्या क्या दिक्कत आएगी? उसमें थोड़ा हीटिंग का ही, क्लच प्लेट में थोड़ा प्रेशर पड़ता है और कुछ नहीं। ठीक। 2 लोड में 2 गियर में टनेगा तो थोड़ा क्लच प्लेट में इफेक्ट पड़ेगा, मोबिल तो थोड़ा जल्दी ख़राब होने का चांसेस ज़्यादा रहता है और कुछ नहीं। अच्छा, वो तो